हेलो फ्रेंड। मेरा नाम महर्षि शर्मा है। आज मैं आपके सामने एक और नई वीडियो लेके आया हूँ। तो आज हम बात करेंगे एस्कोरिल एलएस सिरप के बारे में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हूँ एंड मेडिसिन के बारे में मुझे पूरी इन्फॉर्मेशन है। तो आज हम बात करेंगे एस्कोरिल एलएस सिरप के बारे में। तो इसके बारे में सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो इसको मैन्युफैक्चर करती है वो ग्लेनमा फार्मास्यूटिकल इसको मैन्युफैक्चर करती है। एंड इसकी जो एक बॉटल होती है उसकी प्राइसिंग होती है 114 रुपये। यानी 114 रुपये में आपको इसकी 100 ml की एक बॉटल मिल जाती है। अभी काम क्या करती है, ऐसा क्या काम करती है जो इस सिरप को इतना इफेक्टिव बनाती है, यानी ये सिरप इतना अच्छा काम करती है। तो काफ़ी लोगों को बलगम वाली खांसी की प्रॉब्लम होती है, यानी लोगों को कफ आता है एंड उसके साथ उनको खांसी होती है। तो कफ जब लोगों को आता है, कफ के साथ खांसी होती है, तो उसके साथ साथ उनको सांस लेने में भी काफ़ी दिक्कत होती है। जो कफ होता है वो जमा हो जाता है, जिस कारण से उनको सांस लेने में भी दिक्कत होती है। तो आप एस्कोरिल एलएस सिरप उस केस में उपयोग कर सकते हैं एंड काफ़ी डॉक्टर इस सिरप को रिकमेंड करते हैं। अगर हम बात करें कि ऐसी क्या ड्रग होती है जो इसको इतना इफेक्टिव बनाती है या इसमें किस किस ड्रग का ये कॉम्पोजिशन है, तो इसके अंदर बेसिकली 3 ड्रग होती हैं। 3 ड्रग का ये कॉम्पोजिशन है। जो सबसे पहली ड्रग होती है वो होती है एम्ब्रोक्सल। एम्ब्रोक्सल एक टाइप का म्यूकोलिटिक है। म्यूकोलिटिक करता ये है कि जो आपका कफ होता है उस कफ को ये पतला करता है। उस कफ को जब ये पतला करता है तो उस केस में कफ का बाहर निकलना थोड़ा सा इजी हो जाता है। एंड जो सेकेंड ड्रग होती है, सेकेंड ड्रग इसमें होती है लीवोसाल्ब्यूटामॉल। लीवोसाल्ब्यूटामॉल एक टाइप का ब्रोंकोडायलेटर है। ब्रोंकोडायलेटर करता ये है कि जो आपका वायु मार्ग है, जो आपका सांस लेने वाला एरिया है, सांस लेने वाला जो मार्ग है, उस एरिया को चौड़ा करता है। तो ये ब्रोंकोडायलेटर है, उस एरिया को जब ये चौड़ा करेगा तो जो मांसपेशियां हैं वो फैल जाएंगी एंड आपको सांस लेने में इजी होगी, यानी जो ऑक्सीजन है वो प्रॉपर तरीके से प्रवाहित होगी एंड आपको सांस लेने में आसानी होगी। एंड जो तीसरी ड्रग होती है गुआफाइनिसिन। गुआफाइनिसिन करती ये है कि जो कफ होता है, जो बलगम वाली कफ होता है, उस कफ को ये पतला करता है, यानी उसकी में जो चिपचिपाहट होती है उस चिपचिपाहट को ये खत्म करता है। तो जब ये तीनों ड्रग आपस में मिलकर काम करती है तो ये जो कफ होता है ये कफ को खत्म करती है एंड उसके साथ साथ आपका जो सांस लेने वाला एरिया है, जो श्वसन मार्ग है, उसको ये क्लियर करता है, जिससे आपको जो समस्या हो रही होती है, जो आपको सांस लेने में परेशानी हो रही होती है, वो परेशानी दूर हो जाती है एंड जो आपकी बलगम वाली खांसी है उसमें आपको तुरंत ही राहत मिल जाती है। अब मान लीजिए किसी डॉक्टर ने आपको ये सिरप रिकमेंड करी, लेकिन ये सिरप आपको मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो उस केस में कुछ ऑल्टरनेट मेडिसिन आती हैं जिसका इफेक्ट सेम रहता है, जिसकी जो ड्रग्स होती हैं इसके अंदर वो सेम रहती हैं, लेकिन अलग कंपनी उसको मैन्युफैक्चर करती है। तो अगर मान लीजिए ये मेडिसिन आपको नहीं मिल रही है, ये कफ सिरप आपको नहीं मिल रही है, तो उस केस में जो ऑल्टरनेट है आप वो ले सकते हैं। तो ऑल्टरनेट में आप एस्टाकाइंड एलएस सिरप आप ले सकते हैं। उसके अलावा सॉल्विन एलएस सिरप आप ले सकते हैं। उसके अलावा एम्ब्रोडिल एलएस सिरप आप ले सकते हैं। उसके अलावा कैपेक्स एलएस सिरप आप ले सकते हैं। उसके अलावा एस्टालिन एलएस सिरप आप ले सकते हैं। तो ये जो सारे सिरप के नाम मैंने बताए, ये इसके कंपैरिजन में इनकी प्राइसिंग थोड़ी सी कम मिलेगी आपको एंड ये आपके नियर बाय मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाएगी। अब आप इस सिरप को डायरेक्टली भी मार्केट से परचेस कर सकते हैं, लेकिन इस सिरप को लेने से पहले आप एक बार डॉक्टर से डिस्कशन आप जरूर करें, बिकॉज डॉक्टर आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंगली कि आपको किस टाइप की खांसी है, बिकॉज काफ़ी बारी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें ये लगता है कि उनको बलगम वाली खांसी है, लेकिन ऐसा नहीं होता, उनको सूखी खांसी होती है। एंड उस केस में अगर आप सिरप परचेस कर लेते हैं तो वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं करती एंड आपको फिर ये लगता है कि गलत सिरप आप लेके आ गए हैं, या फिर जिस मेडिकल से लेके आए हैं वो मेडिकल से आपको गलत सिरप दे दी गई है जानबूझकर। तो आप सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करें कि आपको किस टाइप की खांसी है, उसके अकॉर्डिंगली ही आप उसका ट्रीटमेंट सर्च कर सकते हैं। एंड आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है या फिर कोई भी मेडिकल हिस्ट्री आपकी होती है तो आपको पहले डॉक्टर से डिस्कशन करना होता है। आप डॉक्टर से बात करेंगे तो डॉक्टर आपको बताएंगे कि कौन सी सिरप आपको लेना ठीक है, कौन सी सिरप ठीक नहीं है। एंड इसके साथ अगर कुछ ऑल्टरनेट मेडिसिन होती हैं, कुछ सपोर्टिव मेडिसिन भी होती हैं, तो डॉक्टर आपको सपोर्टिव मेडिसिन भी इसके साथ आपको देता है। एंड आपकी अगर कोई हिस्ट्री है तो ज़रूर एक बार डॉक्टर से डिस्कशन कीजिए। एंड आप ये सिरप ले सकते हैं। इसका बलगम वाली खांसी के लिए इसका जो उपयोग है वो बहुत अच्छा उपयोग है। एंड इसकी डोज के बारे में आप डॉक्टर से ज़रूर बात कीजिएगा कि इसकी कितनी डोज रिकमेंड होती है या कितनी डोज इसकी आपको लेनी होती है। तो ये सिरप के बारे में रिव्यू था। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को आप लाइक कर सकते हैं एंड सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।
एंड मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि और किस मेडिसिन का या किस हेल्थ टॉपिक का रिव्यू आप चाहते हैं, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एंड इसी टाइप की मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं अपने चैनल पे शेयर करता हूँ, एंड आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं।